In this video today I am telling you about the yesterday night's thunderstorm. देखिए हर जगह पूरी मिट्टी मिट्टी जो है वो हो गई है। ये हाल किया है कल छत का हमारी इस आंधी ने, सब जगह गंदी गंदी हो गई है, बहुत ज़्यादा मिट्टी है। ऑलमोस्ट कराची की जो है लाइट चली गई थी और बिल्कुल वही वाली फीलिंग आ रही थी जो एकदम जादू नहीं आया था। मुझे तो ऐसा लिटरली लग रहा था कि किसी ने ना वो वाला म्यूज़िक सच में बजाया। बैग जो कि बेचारा कल मिट्टी में ही यहीं रह गया था, गैलरी में तो ख़राब हो गया। सो अभी इसकी सेटिंग भी करनी है, तो उसको पहले चेक कर लेते हैं खोल के व्हाट्स इनसाइड एंड व्हाट्स नॉट। सारी बुक्स भी मेरी ना ख़राब हो गई रखे रखे, फोकस ही आउट हो गया माशाल्लाह। ये करनी है और मैंने इसमें से बुक्स निकाल ली हैं। और ये है मैथमेटिक्स की बुक जो कि मुझे बहुत बुरी लगती है। आई रियली हेट दिस बुक क्योंकि मुझे ना मैथ समझ में आती है ना मुझसे पढ़ाई जाती है। एंड आई लव बोथ ऑफ दीज बुक्स, मार्केटिंग एंड कम्युनिकेशन। ये मुझे बहुत पसंद है, दोनों बुक्स, दोनों सब्जेक्ट भी बहुत पसंद है, तो इनको तो हम रखेंगे सबसे ऊपर फिर भी। और एक बुक जो मुझे बहुत ही बुरी लगती है ये है मैनेजमेंट की। ये भी बिल्कुल समझ नहीं आती, पता नहीं क्या पढ़ाते हैं इसमें। असाइनमेंट का भी मेरा बुरा हाल हो गया, बट ये मेरा चेक असाइनमेंट है, आई गॉट गुड इन इट बाय सर जुनैद। So today I set my bag and I put all my books in it. So I hope you guys like this vlog and please subscribe my channel, like this video.